बाढ़ की भयानक चपेट में आकर डूब गए हैं ये 3 मंदिर, जिन्हें देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। नंबर 1 पर आता है वृंदावन। ये वही पावन नगरी है जहाँ पर भगवान कृष्ण स्वयं निवास करते हैं। यहाँ की हालत आपके सामने है। माता यमुना ने वृंदावन के कई क्षेत्रों को अपने जल में घेर लिया है। वृंदावन की गलियां और घाट पूरी तरीके से पानी में डूब चुके हैं। नंबर 2 प्रयागराज का बड़े हनुमान जी मंदिर। ये मंदिर प्रयागराज के संगम तट पर स्थित है और यहाँ पर हनुमान जी अपनी लेटी हुई अवस्था में स्थापित है। इस बार यहाँ पर गंगा का जल स्तर इतना ज्यादा बढ़ गया है कि हनुमान जी की 20 फुट लंबी मूर्ति भी जलमग्न हो गई है। अगर आप हनुमान जी को दिल से मानते हैं तो जय श्री